ਸੋ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦੇ ਬਚਨ ਕਬੀਰਾ ਜਹਾਂ ਗਿਆਨ ਤਹਾਂ ਧਰਮ ਹੈ, ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕਾਹਦਾ ਧਰਮ, ਕੋਈ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਗਿਆਨ, ਹੁਣ ਗਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਹੈ, ਸੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਬਚਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਏਕੋ ਧਰਮ ਦ੍ਰਿੜ ਹੈ ਸੱਚ ਕੋਈ, ਕਿ ਧਰਮ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਧਰਮ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਹਰੋਂ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਇਹ ਧਰਮ ਦੇ ਆਊਟਰ ਐਕਸਟਰਨਲ ਫੋਰਮਸ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਵੀ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਸੋਲ ਐਸੈਂਸ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਯੂਨੀਵਰਸਲੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਵੀ ਆਰ ਆਲ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਐਸੇ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਵੀ ਆਲ ਹੈਵ ਯੂ ਨੋ ਸੇਮ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਫੀਲਿੰਗਸ, ਡਿਜ਼ਾਇਰਸ, ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨਸ। ਕਿਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਹਰਟ ਕਰੇ, ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ? ਕਿਹਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਟ ਨਾ ਕਰੇ? ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਟ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਗਲਤ ਨਾ ਬੋਲੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਹਰਟ ਨਾ ਕਰੇ। ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਇੰਸਟਿੰਕਟ ਹੈ। ਸੋ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸੱਚ, ਸੱਚ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੀ ਇੰਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਉਹਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਹਰ ਸੋਚ ਬੋਲ ਬਾਣੀ ਵਿਹਾਰ ਇਹ ਸੱਚ 'ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਧਰਮ ਹੈ। ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੇ ਦੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਐਸੈਂਸ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਹੀ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਦਿੱਤਾ ਲਾਈਫ ਦਾ, ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਕੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੋ ਲਾਈਫ ਦਾ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਧਰਮ ਦਾ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਹੁੰਦਾ, ਵੱਖਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਵੱਖਰਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਧਰਮ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਫਿਰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਧਰਮ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਵੀ ਦਿਸ ਨੋ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ, ਇਹ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਐਕਸਟਰਾ ਬਰਡਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ, ਪਰ ਇੰਝ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਧਰਮ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮ ਬਣਿਆ ਹੀ ਸਾਡੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਐਨਲਾਈਟਨ ਕਰਨ ਲਈ, ਰਿਲੈਕਸ ਕਰਨ ਲਈ, ਕੰਫਰਟਸ ਦੇਣ ਲਈ, ਇਹਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਲਈ ਬਣਿਆ, ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਲਈ ਬਣਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਉਲਟੇ ਰਾਹ ਪਾਉਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰਨ ਲਈ, ਚੰਗੇ ਭਵਿੱਖ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਖੜਨ ਵਾਸਤੇ ਬਣਿਆ। ਸੋ ਇੱਕੋ ਧਰਮ ਦ੍ਰਿੜ ਹੈ ਸੱਚ ਕੋਈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਚਨ ਨੇ ਵੀ ਧਰਮ ਹੈ ਇੱਕੋ ਹੀ, ਉਹ ਹੈ ਸੱਚ, ਜੇ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰ ਲਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਹਿੰਦੂ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਵੇ। ਯਾਦ ਕਰੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਗਏ ਨੇ ਆਪਣਾ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹਿੰਦੂ ਵੱਡਾ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈ, ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਬਾਬਾ? ਸ਼ੁਭ ਅਮਲਾਂ ਬਾਝੋਂ ਦੋਨੋਂ ਰੋਈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਇਹ ਇਹ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ, ਇਹ ਇਹ ਧਰਮ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਜੇ ਅਮਲ ਸ਼ੁਭ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਦਾ ਕੋਈ ਧਰਮ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ। ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਏਗੀ? ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਕਾਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਸਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿੰਨੇ ਪਾਠ ਕੀਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ, ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਲਾਲਚੀ ਸਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਕਿੰਨੀ ਖੁਦਗਰਜੀ ਸੀ, ਕਿੰਨਾ ਅਹੰਕਾਰ ਸੀ, ਕਿੰਨੀ ਜੈਲਸੀ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੈਲਸੀ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੇਟਰਡ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਾਲੀ ਬੈਠਾ, ਇਹ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ? ਇਹ ਧਰਮ ਹੈ। ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਆਸਾ ਕੀ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਇੱਕ ਪੰਕਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਰਬ ਸ਼ਬਦੰ ਏਕ ਸ਼ਬਦੰ, ਉੱਥੇ ਇਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧਰਮ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਜੇ ਕੋ ਜਾਣੈ ਭੇਓ, ਜੇ ਕੋਈ ਇਸ ਭੇਤ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲਵੇ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਵਰਗਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਧਰਮ ਦਾ ਇਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਬਾਣੀ 'ਚ ਦੱਸਦੇ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਲੋਕ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਸਾਈਨ ਕੀ ਨੇ ਧਰਮ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹ ਬਿਲੰਬ ਧਰਮੰ ਬਿਲੰਬ ਪਾਪੰ ਦ੍ਰਿੜੰਤ ਨਾਮੰ ਤਜੰਤ ਲੋਭ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਗੁਣ ਧਾਰਨ ਕਰਨੇ, ਸੱਚ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ, ਨਾਮ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ, ਚੰਗਿਆਈ ਨੂੰ ਐਮਰੇਸ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅਧਰਮ ਨੂੰ, ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ, ਮਾੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ, ਵਾਈਸੇਜ ਨੂੰ, ਡੀਮੈਰਿਟਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਰਿਮੂਵ ਕਰਨਾ, ਲੋਭ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ, ਕ੍ਰੋਧ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ, ਇਹ ਧਰਮ ਦੇ ਲੱਛਣ ਨੇ। ਚੰਗੇ ਕੰਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੋਵੇ, ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਨਾ ਜਾਈਏ, ਇਹ ਧਰਮ ਦੇ ਲੱਛਣ ਨੇ ਧਰਮੀ ਹੋਣ ਦੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਧਰਮੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਹਰਿਦੁਆਰ ਹੋ ਕੇ ਵੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੋ ਕੇ ਵੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਰਹਿਣਾ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਹੈ, ਬੋਲਣਾ ਝੂਠ ਹੀ ਹੈ, ਲਾਲਚੀ ਰਹਿਣਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਈਰਖਾ ਕਰੀ ਜਾਣੀ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਫਿਰ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਇਹ ਕਾਹਦਾ ਧਰਮ ਹੀ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਧਰਮ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਸਰਬ ਧਰਮ ਮੈਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ, ਤਾਂ ਹੀ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਬਾਕੀ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਲੇਖੇ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਕਰਮ ਧਰਮ ਇਹ ਹੈ
करता पुरख दे वाहिगुरु दे नाम नू अपने हिरदे च वसाओ। जिहदा मतलब है भी परमात्मा नू वाहिगुरु नू सदा हाजर नाजर जान के जिंदगी नू जीवो। वाहिगुरु का नाम हिरदे च वसाउण दा मतलब है भी यू बिलीव एंड यू प्रैक्टिस योर लाइफ इन सच अ वे कि तुसी ये समझदे हो भी वाहिगुरु परमात्मा हाजर नाजर है। कितने हाजर नाजर है? हर थां, मेरे घर विच भी, मेरे दफ्तर विच भी, मैं जे बस विच सफर कर रहा उत्थे भी, मेरे चार चपेरे जो लोग ने उन्हां विच भी, मेरे तो छोटे लोगों विच भी, मेरे तो वड्डे लोगों विच भी। ए बिरती अपनाउणी बनाउणी यह है धर्मी बनना, यह है धर्मी होना। गुरु नानक साहब दसदे ने कि साडी सारी बाणी जिहड़ी है इस तरह की सानू एडवाइस करती है भी यह धर्म है। फिर धर्म की जो आप गल करते हैं, मैं पूछा भी ऑब्जेक्टिव की है धर्म का, वक्ो वक्रे जवाब ये भी असं दें, पर धर्म का याद रखियो ऑब्जेक्टिव उ होएगा जो साड़ी लाइफ का ऑब्जेक्टिव है। लाइफ का की ऑब्जेक्टिव है? सारिया का, उपरों असं जो मर्जी कही, लाइफ का इंटरनली अंदरों हर एक यही ऑब्जेक्टिव है भी आई शुड हैव हैप्पीनैस इन माई लाइफ, खुशी प्राप्त करनी, शांति, खेड़ा है ना, कंफर्ट्स ये गेन करने, योजी लाइफ ऑबटेन करनी। बंदा सोचता भी इस तरह होवे भी उन्होंने कोई दुख ना आए, कोई तकलीफ ना आए, बस आनंद ही आनंद होन। हुण की धर्म इस काम में साड़ी सपोर्ट करेगा? जे तो करेगा तो असं धर्म एम्बरेस करांगे, असं समझांगे। जे तुसीं समझदे भी धर्म इस काम में कोई सपोर्ट नहीं करता, पर असी इस काम नूं किवें धर्म कोलों सपोर्ट लैना चाहुंदे, इट्स लाइक यू नो वी आर ब्राइबिंग गॉड। एक धर्म नूं असीं इंज समझदे हां, मैं इहनूं कहिंदा हुंदा भी वी आपां वी डोंट वर्शिप गॉड नाउडेज, यू नो वट वी डू, वी मिसयूज गॉड, वी ट्राई टू मिसयूज गॉड। असी अपने माड़े काम करके सब कुछ करके है ना, असी आप अपनी मेहनत नहीं करना चाह रहे, अपने सब्जेक्ट पढ़ना नहीं चाह रहे, तो उंज अरदास रब अगे कर रहे हैं भी परमात्मा हमारे नंबर बहुत अच्छे कर देने। हाउ दैट कैन हैपन? तुसी समझते हो रब इहो जिहा इस तरह कर देगा? रब यू मीन भी रब भी करप्ट है ना? असी इंज समझते ना, असी रब नू मिसयूज करना चाहते, असी रब की पूजा करते हैं, रब नू मनते हैं सिर्फ इस करके भी रब जो साडे जिन्हां दे काम चंगे भले ने ना, वो इस तरह इस करके मनते हैं भी रब कोई साढ़े राह रुकावट ना पा दे, भी कोई प्रॉब्लम ना आए, साडा काम खराब ना आए, बस महाराज भी जिवें चल रहे ना चलने दो। ये नहीं, इंज नहीं, एक धर्म थोड़ी होया, ये विच ते बहुत कुछ लुकिया होया। असी आप करप्ट हैं, असी आप मतलब वह जे हैं, तो रब नू भी वह जे ही समझने। जबकि गुरबाणी साडा इतिहास, हुण आपां गल करते हैं भी धर्म का ते लाइफ के दोवां दे ऑब्जेक्टिव ने टू अटेन हैप्पीनैस। सो धर्म ने तुहानू उस अटेन हैप्पीनैस वास्ते तुहाडी हैल्प करनी है। वो जपजी साहब की जिहड़ी पंक्ति सी ना, किव सचियारा होई है, आई थिंक जे इस लाइन नू हर मनुख अपनी जिंदगी का गोल बना लवे, ऐ मेरी लाइफ का ऑब्जेक्टिव है, किव सचियारा होई है। सचियारा मीन लिटरली ट्रुथफुल, एंड बीइंग ट्रुथफुल मीन इट्स लाइक अटेनिंग परफेक्शन, बीइंग एनलाइटन, बीइंग वर्चुअस, बीइंग ट्रुथफुल। एंड तुसी सोचो एक वर्चुअस बंदा, एनलाइटेंड बंदा, जिहड़ा लाइफ विच बड़ा बैलेंस्ड है, यू नो वाइज है, जिहड़ा बड़ा कंटेंटेड है, कंपैशनेट है ना, वो वेखो उहदी लाइफ किधर नूं जाएगी? उहदी लाइफ नैचुरली जाएगी हैप्पीनैस वाले पासे, पीसफुल वे ऑफ लाइफ वाले। सो इहनूं कंपेयर करोगे, इट्स लाइक यू नो मैथमैटिक्स हुंदा ना, डायरैक्टली प्रपोर्शनल। सो ये जिहड़ी ना सचियार बनना, बीइंग ट्रुथफुल इज डायरैक्टली प्रपोर्शनल टू बीइंग हैप्पी इन लाइफ, बीइंग वर्चुअस इज डायरैक्टली प्रपोर्शनल टू बीइंग पीसफुल इन लाइफ, बीइंग सक्सेसफुल इन लाइफ, बीइंग अकम्पलिश्ड इन लाइफ। ये सच है, यूनिवर्सल ट्रुथ है। ये नूं कोई धर्म नूं जिस ढंग ना मर्जी फॉलो करे, जिहड़े मर्जी धर्म विच होवे, पर उहदा रस्ता इहो ही है, टू अटेन परफेक्शन, टू अटेन वर्चुअसनैस, टू अटेन गुड, चंगयाई नूं, गुड नूं, वर्च्यूज नूं अपनी लाइफ विच इनकलकेट करना। ये एवें आउंदा भी नहीं है ना, साडे सारयां विच लालच है, साडे सारयां विच हेटरेड है, जैलसी है, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस इज़ नॉट गुड फॉर मी। सोच के वेखोगे भी जिहड़ियां चीज़ां मेरे च ने वो मेरे लिए चंगीआं नहीं, जे मैं शॉर्ट टैंपर हाँ तो उहदा नुकसान किहनूं हो रहा है? मैनूं हो रहा है, किसी दूजे नूं नहीं हो रहा। जे मैं हार्डवर्क नहीं करता, मेहनत नहीं करता, वह नुकसान किनू होगा? मैनू होगा। सो धर्म ने जिन्हिया गल् दसिया ने ना, दे आर परसनली हैल्पफुल फॉर अस एवरीडे लाइफ। सो धर्म यह है असल।
इस तरह का बनना, तो इस तरह का बन तो बाद अगे हैप्पीनैस खुशी पीसफुलनैस सारा कुछ ही है। इनू प्योर स्पिरिचुअल टर्म्स के इदा भी कहा जाता भी धर्म का गोल है मीटिंग गॉड, उत्ते कन्फ्यूज होने की लड़ नहीं, गोबिंद मिलन की ये तेरी बरिया वाली जी गल है ना, उन्होंने भी थोड़ा डिसाइफर करने की लड़ है भी रब न मिलना यह मेरा गोल है। जस्ट थिंक ऑफ भी की असं जो जे है जो जे काम करते हैं इस ढंग रब न मिल सकते हैं। जरा सोचो मैनू तो थानू आप एक दूजे का नहीं पता है ना, पर रब न तो साडा सारा कुछ पता है ना, असं किन्ने चंगे हाँ किन्ने माड़े हाँ किन्ने माड़े काम करते हैं किन्ना झूठ बोलते हैं, ही नोज एवरीथिंग। हुण तुहाडा गोल यह दस्या गया भी तुसीं उन्हूं मिलना है, वाह वाह वाह, दैट्स लाइक यू नो उन्हूं डिसाइफर करो कि उहदा मतलब है भी दैट्स इनफिनिट गोल तुहानूं दित्ता भी तुसीं जिंदगी भर अपने आप नूं हाईलाइट करते रहो एलीवेट करते रहो एनलाइटन करते रहो, इज नो स्टॉपेज बिकॉज रब आप अनंत है, वो लिमिटेड है ही नहीं कितने, तुसीं कितने स्टॉप कर ही नहीं सकते, मतलब देर इज एक्सट्रीम लिमिट्स, अनलिमिटेड है वाहिगुरु, अनलिमिटेड है गॉड, सो वो तुहाडियां लिमिट्स ने। तुसीं लाइफ विच किन्ना चंगा करना कोई स्टॉप नहीं है, करते ही तुरे जाओ, जिन्ना चंगे करते जाओगे जिन्ने चंगे बनते जाओगे उन्ना ही वर्चुअस हैप्पीनैस उन्ना ही सारा कुछ जो तुम चाहते हो सोचते हो वो लाइफ में आता जाए, जिन्ने ओपन हार्टेड जिन्ने यू नो ओपन माइंडेड तुम बनते जाओगे जिन्ने लिबरल होंगे जाओगे जिन्ने अपने आप को इन चीज़ों तो फ्री करते जाओगे उन्ना ही तुम वेखोगे तुम्हारी लाइफ जी सुखज बनती जाएगी। अंत में बाबा फरीद जी का एक श्लोक कह के भी है मैं जो कुछ हमने लास्टली किया है कि गुरबाणी विचों बाबा फरीद जी का बहुत ही प्यारा शब्द है, तो इस तो पहले एक होर पंक्ति आती है जी सू दसदी ये शरीर कर्म की धरती, ये धर्म की डेफिनेशन ही दसते हैं, ये शरीर कर्म की धरती मतलब ये शरीर ना जो सा शरीर है लाइफ ये धरती है फील्ड है साढ़े कर्मां की, असं जेडे कर्म करते हैं ना उ इतने ग्रो होने, ये शरीर कर्म की धरती जो बीजै सो खावै, वेरी सिंपल यह धर्म दसदा सन, इस में जो कुछ पाओगे उ मिलेगा। हुण वेख लो लिस्ट बना के जे उत्थे सारियां नैगेटिव्स भरिया ने तो फिर पीस ऑफ माइंड कितों आएगी, कहिंदे जी साडा मन नहीं टिकदा जी साडा मन शांत नहीं हुंदा जी साडा मन बड़ा भटकदा है, उत्थे सोच के वेखो भटकदा क्योंकि असीं भटकना च लाया उहनूं, असीं मन नूं माया दे पिछे भजाई जा रहे, असीं अपने मन दे विच किसी भरा नाल किसी भैन नाल किसी कुड़मणी नाल किसी नौ नाल ईरखा द्वैस यह भरिया होया, मन की करे बेचारा, इट्स लाइक यू नो मन के थले अग बाल के तुसीं कह रहे हैं भी पानी गर्म क्यों हो रहा, वो तो होएगा ही अग बुझाउणी पैगी अग नूं दूर करना पैगा। सो ए शरीर कर्म की धरती जो बीजे सो खावे, तो बाबा फरीद जी जिस श्लोक मैं तुहाडे नाल सांझा करना चाहना वो इस सारी गल नूं जो कुछ मैं बोलिया उन्हूं इट्स लाइक कंकलूड करता है, वो है कि जे तू रब नू मिलना चाहना है जे तू चाहना है लाइफ में सुख होवे शांति होवे खुशी होवे जो कुछ भी चाहना है ना उहदा तरीका है कि तेनू रब नू मिलना पएगा, स्पिरिचुअल टर्मिनोलॉजी। तो रब नू मिलने लई की करना पएगा जी, बहुत ही खूबसूरत दो शब्द ने सिर्फ भी यह कुछ करना पएगा। हुण इत्थे समझ लिओ तुसीं भी बाकी असीं जो कुछ भी करते हैं उहनां दा परपज यह है, जे ये परपज नहीं है तो वह सब फिर कर्मकांड ने फिजूल ने मीनिंगलैस बन जाते, वो कहते हैं आप सवार हैं पर दो ही शब्द ने आप, इस लाइक वाहिगुरु रब जिहड़ा वो बोल रहा बाबे फरीद नू कह रहा आप सवार हैं मैं मिले हैं, बस अपने आप नू सवार लै मैनू मिल पाएगा, मैं मिलिया सुख होए फरीदा जे तू मेरा होए रहे सब जग तेरा हो, याद रखियो आप सवार हैं मैं मिले, वाहिगुरु जी का खालसा। धनवाद साहब जसवंत सिंह जी, सॉरी डॉक्टर जसवंत सिंह जी, जदों जदों भी लैक्चर विच ब्राह्मण वर्ड या काजी वर्ड या मुला वर्ड आया ये गल नूं आपां समझ लईए कि ये प्रीस्ट लई आया, साडा किसी होर धर्म के उत्ते कोई टीका टिप्पणी नहीं है, गुरु नानक साहब प्रिस्टिज़म के खिलाफ सी, और जे अज साडे कोई सिख धर्म नाल मिल जिहड़े संबंधित कोई ग्रंथी या कोई कथाकार उही गल जो गुरु नानक साहब के टाइम होंदी सी ते शायद गुरु नानक साहब उन्हां नूं वी इही गल कहिंदे,
दूसरी गल जिहड़ी मैं कहना चाहना कि कदी भी जिंदगी दे विच धर्म धर्मां दे और धर्म ग्रंथां दी मैरिट लिस्ट नहीं बनानी। उन्हां नूं अगर डिस्कस करना है तो उन्हां नूं इस तरह करो इस तरह ना करो। जिहड़ी तुहाडी लिस्ट बनानी है क्वालिटीज़ दी, इस तरह कदी ना बनाना, इस तरह बनाना। गल सिर्फ समझन ते विचारन वाली है कि जिहड़ा मनुख है ये समाज विच विचरन वाला एक समाजिक प्राणी है और एक चंगा समाज तां ही बन सकता है कि कोई कायदे होन, कोई कानून होए। और कायदे कानून इंसान दे बाहरली अमलों के उत्ते तां काबू पा सकता है, चोरी करना है, किसी का कतल करना है, कोई होर बदमाशी करनी है तो कानून बने हुए ने। लेकिन जेड़े इंसान दे अंदर दे अमल ने जिन्हों कहिंदे ने काम क्रोध लोभ मोह हंकार लालच, इन्हां ते कंट्रोल जेड़ा बाहरी कानून जेड़े ने वो नहीं कर सकते। तो फिर इन्हां ते अगर कोई कंट्रोल कर सकता है तो कोई डर किसी का हो सकता है तो वह धर्म तो उत्पन्न होंदा। इसलिए सानू धर्म की जेड़ी रेलीवेंस है एक समाजिक जीवन दे विच बहुत ज़्यादा है। और दुनिया का हर धर्म एक चंगा मनुख आदर्श मनुख बनाने की गल हर धर्म दे विच होएगी। लोगों ने तो इत्थों तक कहता है कि किसी दूसरे के गुनाह दे विच अपना कसूर लभना इन्नू भी धर्म कहिंदे ने। किसी दूसरे के गुनाह दे विच अपना कसूर लभ लेना ये एक धर्म की जिहड़ी डेफिनेशन जिहड़ी दित्ती जांदी है। साढ़े मैं अगर अपने सिख धर्म की गल करा तो पिछले बड़े सालों तो बड़िया शताब्दियां और बड़े बड़े कीर्तन दरबार जुलूस और नगर कीर्तन कथा बहुत कुछ होया। ये सारे श्रद्धा और सत्कार का प्रतीक ने। लेकिन जिहड़ियां गल्लां साढ़े सिख समाज में या मनुखता में आनिया चाहीदियां ने, जिहड़ा जलो गुरु ग्रंथ साहिब नूं जाणन दा साढ़े विच आना चाहीदा सी, शायद कित्थे ना कित्थे ओ गायब होया या उहदी जिहड़ी महसूस कीती गई है कि वह गल नहीं हो पाई। शरदा साढ़े विच बहुत है और असीं अक्सर इत्थों इह कहिंदे आ कि शरदा दी जड़ ज्ञान होनी चाहीदी है। शरदा बड़ी प्यारी चीज़ है, सत्कारक चीज़ है, शरदा बड़ी जरूरत है, लेकिन उहदी जड़ जिहड़ी है उह ज्ञान होनी चाहीदी है। अज जिस शरदा दा सिक्खी विच विकास होया है उसका ज्ञान नाल कोई तालमेल है नहीं। और साड़ी इस कोर्स की जिहड़ी वड्डी मैं समझदा कि जरूरत कह लो या जिहड़ा साडा जिहड़ा भाव है या जिस जो करना चाहते हैं वह यही है कि जिहड़ी गल डॉक्टर साहब ने भी कही कि जिहड़ा पाठ करना है उसनू सोच के समझ के। मैं कल भी यही गल कह रहा और जिहड़ियां ये प्रॉब्लम्स आ रही ने साडे समाज विच साडे परिवारां विच उसनू सल्यूशन जिहड़ा उसदा है उसी आप लभना है। एक बड़ी अच्छी एक कोटेशन है कि इफ यू आर नॉट द पार्ट ऑफ सल्यूशन दैन यू आर द पार्ट ऑफ प्रॉब्लम। अगर तुसी सल्यूशन किसी का नहीं कर सकते तो यदा मतलब कितने ना कितने वो जी प्रॉब्लम है उसके हिस्से असी आप हाँ। और इसनों एक होर बड़ी बड़ी चंगी गल मैं नोट कर रहा है कि वट डू यू डू फॉर यूर सैल्फ डाइज विद यू। जिहड़ा जिंदगी दे जो कुछ तुसी अपने आप नाल चंगाइयां कर रहे हो तुहाडे नाल ही खत्म हो जाएगियां। लेकिन बट वट यू डू फॉर अदरस विल लिव फॉर एवरस। तो यही धर्म सिखाता है सद्भावना की गल, सरबत दे भले की गल। असीं रोज़ सवेरे तो शाम तक सैकड़े अरदासां विच सरबत दे भले की गल करते हैं। तो यह जी अज का जिहड़ा साडा ये पहला लैक्चर सी, साडी कोशिश सी कि धर्म नूं असीं समझिए और धर्म की असीं दूसरियां नूं इस गल की सानूं बड़ी इस गल की टेंशन होंदी अपने आप विच बड़ी विचारदे आ कि गुरु ग्रंथ साहिब वर्गे इन्ने वड्डे एक जिन्हों कहिंदे ने कि जे लोगों की प्रॉब्लम्स ने उन्हां नूं अगे देखिए गुरु ग्रंथ साहिब नूं पढ़ो। इहनू कई लोग कहिंदे ने पीपल स्क्रिप्चर, ये आम लोगों का स्क्रिप्चर है ग्रंथ है। जे जे पूरी नेशन वाइज देखिए तो पूरी कोई जात पात की गल नहीं है, कोई धर्मां की गल नहीं है, इहनू फिर नेशन स्क्रिप्चर भी कहिंदे ने। फिर कहने कि गुरु ग्रंथ साहिब दे विच कॉसमिक विजन है, पूरी यूनीवर्स की गल करता है, तो इन्हों असी कह सकते हैं कि कॉसमिक का पूरी यूनीवर्स का भी स्क्रिप्चर है। तो फिर इन्ना वड्डा विरसा होने के बावजूद, इतनी वड्डी फिलोसफी होने के बावजूद की कारण है कि असी अज विकास नहीं कर पा रहे। मैं बैठे ध्यान आ रहा है प्रोफेसर पूरन सिंह ने 1914
स्पिरिट स्पिरिट पीपल दे किताब दे विच गल लिखी सी कि अगर असी अपना प्रीचिंग सिस्टम जो गुरुद्वारियां च हो रहा है उसनू ना चेंज किया तो साडा जिहड़ा फ्यूचर है कौम का वो चंगा नहीं है। और मैनू लगता है कि 1914 विच जिहड़ी गल कही सी असी अपना जिहड़ा जिहड़ा सारा प्रीचिंग सिस्टम है जो पाठ नू समझन समझाण वाली गल सी असी बिल्कुल एक पासे चल गए। रिचुअलिज्म और जिहड़े कर्म कांड है असी इसनू ही धर्म समझ लिया। किथे ना किथे असी शब्द गुरु की गल जिहड़ा अगला लैक्चर दे विच असी यही गल करांगे कि जिहड़ा अगला साडा लैक्चर है गुरु नानक साहब तों लैके गुरु ग्रंथ साहिब तक एक जोत ते जुगती दा संकल्प।